नमस्ते दोस्तों, ओजल किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं कि नींबू का अचार बनाते हैं, लेकिन कुछ कारणों से, कुछ रीज़न से वो ख़राब होता है, तो उसको रिपेयर कैसे करते हैं। नींबू का अचार रिपेयर करने के लिए इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखिए, ताकि आपको अच्छे अच्छे टिप्स मिल सके और आपका जो बिगड़ा हुआ अचार है नींबू का अच्छा हो सके। चलिए भी स्टार्ट करते हैं। नींबू का अचार ख़राब होने से कैसे बचाएं। पहले आपको ये समझना चाहिए कि आपका अचार ख़राब हो रहा है, आपको कैसे समझें। आप जब अचार की बरनी ओपन करते हो, अचार के अंदर से थोड़ी सी अलग स्मेल आती है, अलग से उसका टेक्सचर दिखता है, तो आप समझ लेना है कि आपका अचार ख़राब हो रहा है। एक बर्तन लीजिए, बर्तन गैस के ऊपर रखिए, इसके अंदर अचार डाल दीजिए और गैस मीडियम फ्लेम पे ऑन कर दीजिए और धीरे धीरे मिक्स करते करते आपको चलाना है, उसको उबाल लेना है। उबालने से क्या होता है, उसके अंदर कुछ जर्म्स तैयार होते हैं या कुछ होता है तैयार, बैक्टीरिया तैयार होते हैं, तो बैक्टीरिया मर जाते हैं। और ऊपर से आप इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालिए, लगभग 1 चम्मच। आपका अचार ज़्यादा है तो आप ज़्यादा डाल सकते हो। थोड़ा सा गुड़, ये गुड़ का अचार है, इसमें गुड़ डाला है, तो शक्कर इसके अंदर डालिए, क्योंकि ये क्वांटिटी थोड़ी कम हो गई, इसलिए आपके इसमें अचार में फफूंद तैयार हो रही है, ऐसा हो सकता है। इसको लगभग अचार का कलर चेंज होने तक पकाना है, ब्लैकिश या ब्राउन कलर होने तक आपको पकाना है। यदि आपको लगता है तो इसके अंदर थोड़ा सा और जूस, नींबू का जूस भी आप बना सकते हो, क्योंकि ज़्यादा सूखा होने के बाद भी ऐसा हो सकता है। ये देखिए, इसका टेक्सचर अभी थोड़ा सा ब्राउनिश हो रहा है। बीच बीच में चलाते रहना है, चलाना स्टॉप नहीं करना है, कि उससे आपका अचार नीचे चिपकेगा नहीं और बहुत बढ़िया बनेगा। आपके अचार में बहुत ज़्यादा फफूंद हो गई है, तो उसको रिपेयर ना करिए, कि उसको फेंक दीजिए, क्योंकि इतना पूरा ख़राब होने के बाद इसको रिपेयर नहीं कर सकते, तो कुछ उसमें चांसेस होते हैं रिपेयरिंग के, तो ही उसको रिपेयर कर सकते हैं। आपके हेल्थ के लिए थोड़े से तकलीफदेह हो सकता है, थोड़ा सा आपको ट्रबल हो सकती है, फूड पॉइजन हो सकता है, इसलिए जो अचार ज़्यादा ख़राब होता है उसको फेंक दीजिए, उसको रिपेयर करते ना बैठिए। तो थोड़े से जल्दी ही आपको पता चलते हुए आपको रिपेयर कर सकते हो, ज़्यादा देर के बाद उसको रिपेयर नहीं कर सकते हैं। आज पकाते हो तो पकाते समय उसके अंदर से बुलबुले निकलना कम हो जाते हैं, तो आप समझ सकते हो कि आपका अचार अभी पक के रेडी हो गया है और उसके अंदर जो बाकी बैक्टीरिया की प्रोसेस है स्टॉप हो गई है। देखिए, अचार अभी पूरा अच्छी तरह से रेडी हो गया है यूज़ करने के लिए। इसका टेक्सचर पूरा ब्राउन हो गया है, थोड़ा ब्लैकिश भी हुआ तो चलता है। आपका अचार यदि ख़राब होता है तो आप भी इस तरह ट्राई कर सकते हो। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके लिखिए, ताकि मुझे समझ में आए कि लोगों को रेसिपी अच्छी लगती है। ये देखिए, उसको मैंने निकाल लिया, निकालने के बाद बहुत बढ़िया अचार का टेक्सचर बन गया है। इस तरीके से आप अचार को इंस्टेंट तरीके से भी बना सकते हो, इससे अचार बहुत जल्दी बन जाता है और जो ख़राब होता है वो भी इससे रिपेयर हो जाता है। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए नए टेस्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, टेक केयर।